नमस्कार, मैं अबरार खान यूट्यूब मन से। आप लोगों को पता होगा कि दवा हम लोगों के स्वास्थ्य के लिए कितनी ज़रूरी होती है जब किसी तरह की बीमारियों में हम लोग ग्रसित होते हैं। वहीं पर एक बहुत बड़ी खबर इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से निकल करके आई है, जिसने एक रिपोर्ट को साझा किया है जिसमें बताया गया है कि देश की 100 से अधिक दवा इकाइयों यानी दवा बनाने वाली कंपनियों के कफ सिरप के नमूने गुणवत्ता परीक्षण में खरे नहीं उतरे हैं। और ये जो रिपोर्ट निकल के आई है कि गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और कैमरून में बच्चों की मौत से ये जुड़ा मामला है, जो कि कफ सिरप में पाए गए हैं जहरीले पदार्थ। आज इसी पे चर्चा होगी। जो भी नए साथी चैनल पे जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। मामला ऐसा है कि गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और कैमरून में बच्चों की मौतें हुई हैं कफ सिरप पीने की वजह से, जिसमें एक व्यक्ति को सजा भी दी गई है। एक व्यक्ति जिसका नाम है राघवेंद्र प्रताप सिंह को 20 साल की सजा दी गई है। उज्बेकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने 6 महीने तक चली सुनवाई के बाद उनको आरोपी पाया और उसके बाद उनको सजा दे दी गई। अब हम आपको बताते हैं इसकी पूरी रिपोर्ट। मामला ये है कि इकोनॉमिक्स टाइम के द्वारा जो एक रिपोर्ट छपी है, उस रिपोर्ट के अनुसार उन्होंने बताया है कि देश में 100 से अधिक दवा इकाइयों के कफ सिरप के नमूने गुणवत्ता परीक्षण यानी जो उसका अप टू द मार्क होना चाहिए उसमें वो फेल हो गए हैं। रिपोर्ट से पता चलता है कि इनमें से कुछ नमूनों में वही विषाक्त पदार्थ मौजूद थे जो गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और कैमरून में बच्चों की मौत से जुड़े कफ सिरप में पाए गए थे। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन यानी CDSCO की एक रिपोर्ट ने डाईएथिलीन ग्लाइकॉल यानी DEG, एथिलीन ग्लाइकॉल यानी EG और सूक्ष्म जीव वृद्धि pH और मात्रा से संबंधित समस्याओं के कारण इस घटिया बैचों को मानक गुणवत्ता के से बहुत ही अलग पाया गया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को प्रस्तुत रिपोर्ट में पाया गया है कि परीक्षण किए गए 7087 बैच में से 353 को NSQ माना गया है। डाईएथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की मौजूदगी के कारण 9 बैच विशेष रूप से फेल हो गए हैं, उसमें बहुत ज्यादा कमियां पाई गई हैं। DEG और EG की जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार विफलता के लिए असुरक्षित आपूर्ति श्रृंखला और DEG-EG के लिए प्रोपिलीन ग्लाइकोल बल्क का परीक्षण करने में वो विफल हुआ उस परीक्षण में। भारत में उत्पादित कफ सिरप के कारण विश्व भर में 141 बच्चों की मृत्यु होने की रिपोर्ट आने के बाद देश भर में विभिन्न सरकारी और निजी प्रयोगशालाएं परीक्षण कर रही हैं। गाम्बिया में बच्चों की जो मृत्यु हुई है वो अक्टूबर 2022 में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO द्वारा ये संकेत दिए जाने के बाद कि गाम्बिया में तीव्र किडनी में जो प्रॉब्लम आई है, जिससे लगभग 70 बच्चों की मौत भारत में निर्मित खांसी और जुकाम के सिरप से जुड़ी हो सकती है, ये WHO ने कहा था। भारतीय कफ सिरप की जांच तेज हो गई है। प्रतिक्रिया स्वरूप CDSCO राज्य औषधि नियंत्रण विभाग की सहायता से आपूर्ति श्रृंखला का पता लगाने के लिए कफ सिरप
उत्पादन सुविधाओं और प्रोपिलीन ग्लाइकोल वितरकों का निरीक्षण कर रहा है। रिपोर्ट में एक अधिकारी के हवाले से कहा गया है कि निर्माताओं को फार्मा ग्रेड प्रोपिलीन ग्लाइकोल के उपयोग के प्रति जागरूक किया गया है। पिछले वर्ष मई में भारतीय औषधि महानियंत्रक यानी DGCI ने राज्य औषधि नियंत्रकों को निर्देश दिया था कि वे अपने राज्य द्वारा संचालित NABL मान्यता प्राप्त प्रयोगशालाओं को निर्देश दें कि वे निर्यात के लिए निर्माताओं से प्राप्त कफ सिरप के नमूनों के विश्लेषण को प्राथमिकता दें तथा शीघ्रता से परीक्षण रिपोर्ट जारी करें, यानी जल्दी से जल्दी परीक्षण रिपोर्ट को जारी करें और प्राथमिकता दें। जो भी एक्सपोर्ट कंपनी जो भी सिरप को एक्सपोर्ट करती है तो उसका प्रायोरिटी पे परीक्षण होना चाहिए, टेस्ट होना चाहिए और उसके बाद इसकी जल्दी से जल्दी रिपोर्ट जारी करने के लिए निर्देश दिया था। इसके अतिरिक्त पिछले जून से विदेश व्यापार महानिदेशालय DGFT ने कफ सिरप निर्माताओं के लिए एक अनिवार्य कर दिया था कि वे अपने उत्पादों का परीक्षण सरकारी प्रयोगशालाओं में कराएं तथा विश्लेषण प्रमाण मतलब सर्टिफिकेट जो है COA प्रदान करें। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के रोग नियंत्रक एवं रोकथाम केंद्र तथा गाम्बियन शोधकर्ताओं द्वारा की गई जांच से पता चला है कि इस छोटे से पश्चिमी अफ्रीकी देश में मौतें संभवतः डाई एथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल से संदूषित आयातित दवाओं के कारण हुई है, यानी जिन दवाओं में ये सारी चीजें मौजूद थी उसकी वजह से हुई है, जो बच्चों में तीव्रता से तेजी से बच्चों की किडनी को बर्बाद कर रही थी और वो इसके लिए जिम्मेदार है। आपको हमने बताया कि इसके पहले फरवरी में भी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें उज्बेकिस्तान में कफ सिरप से हुई मौतों के मामले में भारतीय नागरिक जो हैं उनको 20 साल की जेल की सजा दी गई है। उज्बेकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने 6 महीने तक चली सुनवाई के बाद राघवेंद्र प्रताप सिंह को कर धोखाधड़ी और जालसाजी समेत अन्य आरोपों में दोषी पाया था। उज्बेकिस्तान ने एक भारतीय नागरिक को देश में दूषित कफ सिरप यानी जिसमें जो मानक के अनुरूप नहीं था ऐसे कफ सिरप के सेवन से 68 बच्चों की मौत के मामले में उसकी भूमिका के लिए 20 साल की जेल की सजा सुनाई। राघवेंद्र प्रताप सिंह और मामले से जुड़े 20 अन्य लोगों को भी देश द्वारा विभिन्न सजाएं सुनाई गई हैं। सिंह उस कंपनी के निदेशक हैं जिसे उज्बेकिस्तान में डाक 1 मैक्स सिरप का आयात किया था, उन्होंने इंपोर्ट किया था। 2022 और 23 के बीच उज्बेकिस्तान में कुल 86 बच्चे इस सिरप के कारण जहर के शिकार हुए, जिसमें 68 की मौत हो गई। तो ये एक बड़ी खबर है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। जब हम एक्सपोर्ट में गुणवत्ता का ध्यान नहीं रख रहे हैं तो ध्यान देश में जो बच्चों को जो सिरप मिल रहा है उसकी क्या स्थिति है उसकी भी जानकारी होनी चाहिए, जिसके लिए ये परीक्षण हुआ और ये मालूम चला कि 100 से अधिक भारतीय कफ सिरप के जो नमूने हैं वो टेस्ट में फेल हो गए। तो अपना आप ख्याल रखें और ऐसी खबरों पर विशेष नज़र रखें, क्योंकि ये खबरें आपकी नज़र से हमेशा दूर रहती हैं, क्योंकि आज के टाइम पर ऐसी खबरें आपके सामने आने ही नहीं दी जाती हैं, क्योंकि इस तरह का काम करने वाले एक तरीके से माफिया टाइप का काम करते हैं ताकि आम जनमानस की नज़र से दूर रहे और लोग इस तरह के सिरप का इस्तेमाल करते रहें। तो बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी नए साथी जुड़े हैं चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें।